Thank you so much, Dr. Jafar Khan. Indeed, your presentation on academic relation based on your fieldwork has been a very informative presentation, and indeed Iranian students form the second largest foreign students in who are pursuing their studies in India. With this, friend, I humbly request the participant and the guest, so please, we have here presiding officer, and without the prior permission of presiding officer, no one has a right to interrupt while during the presentation. So please take mind this. So next, I would like to invite, could you please? Now, our next speaker is an eminent strategist and professor, Dr. K.N. Pandita. And before inviting Dr. K.N. Pandita, I take the privilege to kindly briefly introduce our guest of honor, Dr. K.N. Pandita, before our esteemed audience. Dr. Kashinath Pandita did his MA from Punjab University. After that, he moved to Tehran, from where he did his PhD in Iranian and Central Asian Studies from Tehran University. He took up teaching profession and joined Kashmir University in 1962 and shifted to its Central Asian Studies in 1976, and from where he became the director in 1984. He is one of the founder fathers of that center. Dr. Pandita has traveled widely in Iran and Central Asia, and his expertise in Iranian and Central Asian history and civilization. Dr. Pandita has authored nearly a dozen books. He has translated two rare and valuable Farsi manuscripts of medieval Kashmir history into English, and the latest is Tohfatul Ahbab under the title of A Muslim Missionary in Medieval Kashmir, the historical biography of 15th century Iranian missionary Shamsuddin Araki, the founder of Norbakhshia Order of Sufis. In 1994, Dr. Pandita has won President of India's Award for the Service to Indo-Iranian Cultural Relations, followed by the Saadi Award from the Iranian Embassy in India. He is very fluent in Farsi, Dari, Tajik, the language of the region. After retirement, Dr. Pandita worked as a human rights activist and was associated more than a decade with an African NGO at Geneva. In that capacity, he has traveled extensively. To crown this all, Dr. Pandita is a well-known, powerful freelance journalist writing in national and international papers. He is among the foremost experts of the country in Central and Iranian studies. With this, we are very grateful to Professor Dr. Pandita to have among us as a chief guest. And now I'll humbly request Dr. Pandita, sir, to please present his thoughts in Latin. Dr. Pandita, sir. Honorable Chairman and distinguished panelists, guests and students. First, I would seek permission from Honorable Chairman to let me speak in Urdu, because I see many guests, elderly persons, have come from distant parts of the country and the state, and maybe some of them may not be able to understand some of the niceties of English language. Therefore, I shift to Urdu. Main aap sabon ka swagat karta hoon. Sabse pehle main Kargil ke school ke muntazameen ko mubarakbad dena chahta hoon ki unhone is jalse ka inkaad kiya, aur wo bhi Jammu mein.
और स्टेट के मुख्तलिफ इलाकों से दानिश्वरों को, दानिशजुओं को और मेहमानों को बुलाया और नहायत कामयाबी से इस जलसे को मुनक्कद किया है। खुशी की बात है। यहाँ मौजू है हिंदुस्तान और ईरान के दरमियान रवाबित। मुझसे पहले कई डिस्टिंग्ड स्कॉलर्स ने अपने ख्यालात पेश किए। एक ख्याल मेरे दिल में ये आता है कि ईरान और हिंदुस्तान के दरमियान रवाबित को सिर्फ दौरे मुआसिर तक, आज तक महदूद करना एक इल्मी खामी है। वो इसलिए कि जब तक ना आप दोनों मुल्कों की तारीख के माखज़, उनकी बुनियाद, उनकी तहजीब व तमदन को समझेंगे और उस बुनियाद पर अपने नज़रियात बनाएंगे, तब तक आप सही नज़रियात पेश नहीं कर सकते। क्योंकि हिंदुस्तान और ईरान दुनिया के चंद गिनती के चंद मुल्कों में हैं जिनकी तहजीब व तमदन सबसे कदीम ज़माने की चली आ रही है। ईरान, हिंदुस्तान, चीन और मिस्र, ये कदीम तहजीबें हैं और इन तहजीबों को चंद वाक़ात की बिना पर जो आज रोनुमा हूँ और कल दूसरी हालत में रोनुमा हूँ, उन चंद हालात की बिना पर नहीं देखना चाहिए। वक्त जो है वो एक धारा है, वो बहता है, तो इसमें, इस वक्त की धारा में बहुत से वाक़ात होते हैं। जैसे इकबाल ने कहा है कि चंगेज़ी व तैमूरी, मुश्तेज़ गुबारी मन, इंसान व जहानी हूँ, अज़ नक्श निगारी मन, मन आतिश सोजानम, मन रोज़े रज़वानम। वक्त चंगेज़ का दौर है, तैमूर का दौर है, आतिश ये आतिश सोजान है, वक्त जला भी देता है, लेकिन रोज़े रज़वान है, जन्नत का दार होगा भी। तो इसलिए इसको तू इसे पैमाने इमरोज फर्रा से ना दाविदा जाविदा, हरदम दमा हरदम रवा है ज़िंदगी। ईरान और हिंदुस्तान के रवाबित आज से हजारों साल पहले, अगर आप आर्यायी कौम के आगाज़ और इब्तिदा को मानते हैं तो हमारा रिश्ता आर्याओं के से शुरू होता है और तब से चला आता है ये रिश्ता आज तक। अगर आप ये मानते हैं कि हम उसी नजात से हैं, हम उसी असल से हैं, तो ईरानी और हम एक ही नजात से हैं। और यही बात पंडित नेहरू ने अपनी किताब में भी कही है कि हमारा रिश्ता सबसे ज़्यादा, सबसे नज़दीक तर रिश्ता ईरान के साथ। लफ्ज़ ईरान दो कलमों का मुरक्कब है, एर और आन। इसका एर आर्या से निकला है, लफ्ज़ आर्या जो, और एर के माने हैं आज़ाद। फिरदौसी ने शाहनामे में कहा है, आज़ाद गान उसने इस्तेमाल किया ईरानियों के लिए, रमन तब तब जाए आज़ाद गान कहता है फिरदौसी, आज़ादों के लिए। ये आज़ादों का देश था और आन जो बाद में लगा है ये प्लूरल की साइन है, प्लूरल, जैसे इसमें जम कहते हैं प्लूरल। आन ऐरान यानी आज़ाद लोगों का वतन, ये इसकी ओरिजिन है। शुरू से अगर जैसे मैंने कहा आर्यों से हम चलें तो फिर ज़बान की बात आती है। संस्कृत को हम मानते हैं, अहले ज़बान लोग कहते हैं कि ये आर्यायी ज़बानों की माँ है, जद है। और जब मैं यहाँ लेक्चर, वो स्कूल लेक्चर नहीं, क्लास लेक्चर नहीं देना चाहता हूँ, वरना मैं आपको दो तीन मिसालें देकर समझाता कि फारसी ज़बान जो आज की ज़बान है ये कई शक्लें बदली हैं। फारसी से पहले पहलवी थी, पहलवी से पहले अवस्ता थी, जंद अवस्ता जिसको कहते हैं, ये सब इनका कनेक्शन बहुत
क्लोज नजदीक का रिश्ता संस्कृत जबान से. खुरासान आपने सुना होगा, ईरान का मशरिकी हिस्सा है. खुरासान एक प्रोविंस है, सूबा है, जिसमें मशरकी खुरासान में आता है और तूस वगैरह दूसरे शहर. खुरासान का लफ्ज, ये एक एक मिसाल में देता हूँ, वक्त नहीं है मेरे पास. खुर, ये खुर आस आन तीन लफ्जों का मुरकब. खुर जो है ये है मुखफ्फ यानी शॉर्ट, खुर्शीद का. खुर्शीद के माने सूरज, आफ्ताब. और खुद खुर्शीद दो लफ्जों का मुरकब है, खुर और शेद. खुर पहलवी में आफ्ताब को कहते हैं, खुर या हुर दोनों. फिरदौसी एक जगह सोहराब और रुस्तम की जंग में, वो इस्फंदियार की जंग में इस्फंदियार कसम खाता है खुर्शीद की. तो खुर आफ्ताब कहते हैं. और शेद जो दूसरा हिस्सा इसका है, वो संस्कृत वर्ड श्वेत से निकला है. श्वेत यानी सफ़ेद, आज भी कहते हैं श्वेत, बहुत लड़कियों का नाम है श्वेता. और श्वेत यानी सफ़ेद, संस्कृत का वर्ड, इसी से सफ़ेद निकला है, श्वेत से ही सफ़ेद निकला है. तो खुर शेद यानी सफ़ेद सूरज, चमकता सूरज, ये खुर. चूं और आस, खुर ये खुर हो गया. आस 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 दन फारसी में एक मजदर है यानी आना. जो लोग कश्मीरी जानते हैं उनको मालूम है कि आस आस यानी मैं आया. तो आस यानी आना. तो आन ये पसंद है, ये बाद में लगता है, वॉवल साउंड है. तो खुर आसान का मतलब जहाँ से सूरज आए. तो चूंकि उसके मशरिक की तरफ है इसलिए इसका नाम खुरासान पड़ गया. ये मैं आपको एक छोटी सी मिसाल मैंने बताई. बहरहाल इससे आगे चलिए आप. इसके बाद हमारे रिश्ते दोनों मुल्कों के पैवंद लगता गया. आपने पंचतंत्र किताब का नाम सुना होगा, जो संस्कृत जबान की एक बहुत मशहूर किताब है, जिसमें जानवरों की बातें, जानवरों के ज़रिए कहानियाँ कही गई हैं, दानाई की बातें, समझदारी की बातें. और ये किताब इतनी मशहूर हो गई उस ज़माने में, खुसरो परवेज़ के ज़माने में, कि उसने हुक्म दिया कि इस किताब को हिंदुस्तान से लाया जाए और इसका तर्जमा किया जाए, कराया जाए. तो हकीम बरजविया को भेजा गया, वो हिंदुस्तान आया, संस्कृत पढ़ी उसने, उस किताब का तर्जमा किया. और अब उसका नाम है कलीला व दमना, फारसी में आपने सुना होगा, जो दुनिया में स्टोरीज, एंशंट स्टोरीज, एंशंट विजडम की बेहतरीन किताब है. और आज तक उसके कई एडिशन छपे हैं. वो एक अजीम रिश्ता है हमारे और उनके दरमियान. अकबर ने उसका भी एक और खुलासा बनाया है अरे दानिश के नाम से. ये इसके अलावा आप लोग शतरंज खेलते हैं क्या? अगर नहीं खेलते हो सुना तो होगा, देखा होगा, एक गेम है शतरंज. ये संस्कृत, ये हिंदुस्तान के दानिश्वरों ने ये गेम निकाली. शतर रंग, शतर 7000 को कहते हैं, हजार रंग की गेम है. ये गेम भी ईरानियों ने हिंदुस्तान से मंगवाई और ईरान में अब इतनी मशहूर हो गई कि इसने कभी भी दरबार का साथ नहीं छोड़ा, रॉयलिटी का साथ नहीं छोड़ा. आज तक लगभग आपको कहीं ना कहीं ये गेम मिलेगी. ईरान और हिंदुस्तान के रवाबित को मैं ज़्यादा तफसील नहीं जाऊंगा. ये रवाबित अपनी नबीयत में, अपनी तरह, हखामनशी दौर में, सासानी दौर में, गजनवी दौर में, सलजोक दौर में, और फिर पहलवी सफवी दौर में, फिर पहलवी दौर में चलती रहे. एक ना एक हिसाब से ये चलते रहे, कभी तिजारत के नाम से, कभी कल्चर के नाम से, कभी अदब के नाम से. हमारा रिश्ता बहुत मजबूत तब हुआ जब फारसी जबान हिंदुस्तान में आई. और वो फारसी जबान ईरानियों के आने से शुरू हो गई, जब यहाँ पर हुकूमत शासन हुआ तो
ईरानी सूफियों ने और ईरानी हाकिमों ने मुगलों के ज़माने में उन्होंने इदारा यानी सेक्रेटेरियल वर्क के लिए फारसी ज़बान को लाया और उसके बाद ये अदब फारसी का अदब हमारे मुल्क में फैला। ईरानी की सबसे बड़ी कुव्वत उनकी ज़बान है, फारसी ज़बान है, याद रखना चाहिए। कहते हैं कि ईरानी फारसी में कहते हैं कि ईरानी बाज़बान शीरीन मारा असुराक बिरूनी वाला है कि ईरानी अपनी शीरीन मीठी ज़बान से सांप को सुराख से बाहर निकालेगा, इतनी शीरीन ज़बान है। और इस ज़बान में इतनी लचक है, इतनी वसत है, गहराई है और गहराई है कि आप किसी तरह के आइडियाज़ को इस ज़बान में और इस ज़बान के शेर में बयान कर सकते हैं। मैं एक जोक सुनाऊंगा आपको, उससे आपको समझ आएगी मैं क्या कह रहा हूँ। एक वर्ड है फारसी में, आजकल की फारसी बड़ी मुख्तलिफ है, बदली हुई हमारी ट्रेडिशनल फारसी। वो वर्ड है अल दंग, अलिफ लाम दाल नून काफ, अल दंग। अल दंग के माने होती है, कोलोकियल है, ये आम लोगों की ज़बान है, खासकर मशहद में ज़्यादा बोली जाती है। अल दंग के माने हैं एक बड़ा घोंस मारने वाला आदमी, घोंस मार जमाने वाला अग्रेसिव गुंडा, ये माने। तीन दोस्त सफ़र पर चले, एक इस्फहान का था, दूसरा शिराज का था और तीसरा खुरासान का था। तो उन्होंने कहा कि दोस्तों अब हमें हमारा सफ़र तो तवील है, अपने अपने शहर के या रीजन के बारे में एक एक मिसरा कहो। अरे ठीक है, तो शुरू हुआ इस्फहान के आदमी से, इस्फहान को सिफाहान भी कहते हैं। तो उसने शेर कहा, आज सिफाहान मेवे हफ्त रंग में आयत बिरोन, कि इस्फहान से सात किस्म के मेवे पैदा होते हैं। आज सिफाहान मेवे हफ्त रंग में आयत बिरोन। इसके बाद शिराजी की नौबत आई। अब शिराज आप जानते हैं, शिराज को कहते हैं दुनिया की दुल्हन। शाहजहाँ ने कहा था कि दिल्ली शिराज मास्त, कि दिल्ली हमारा शिराज है। तो शिराजी ने कहा, आप दर शिराज माँ असंग में आए बिरो, शिराज में हमारे शिराज में पानी पत्थर से बाहर गजब। अब बेचारा खुरासानी, अब वो क्या कहे, उसे कुछ से सूझी, उसे कहा आज खुरासान हम जो मन अलदंग में आयत बिरो, खुरासान से मुझ जैसा गुंडा बाहर आता है। ईरान ने जो अहम चीज़ हमको दी, हालांकि हमारे पास भी थी लेकिन इजाफा किया, और वो है सूफीज़म का तसव्वुफ़ का। तसव्वुफ़ की तालीम, तसव्वुफ़ की स्टडी बज़ाते खुद एक बहुत बड़ा मौजू है। ईरान के सूफी यहाँ आए, शाह हमदान आए और इस तरह से सूफीज़म यहाँ फैला। लेकिन ईरान के सूफीज़म में अगर आप तहकीक करें, तजस्सुस करें, आप देखेंगे कि वो बहुत जगह हमारे वेदांता के बहुत नज़दीक आता है। चुनांचे बायजीद बस्तामी, जो बस्ताम का रहने वाला था और इब्तदाई सूफियों में शुमार होता है, उसने कहा है कि मैंने उपनिषद से बहुत फ़ायदा उठाया। तो ये एक लिंक हमारा लाफानी लिंक है जो जहनों को मिलाता है, दिलों को मिलाता है। मैं जदी इस वक्त जो रिलेशंस हैं उन पर तो लोगों ने कहा है, उसकी तरफ मैं ज़्यादा इशारा नहीं करूँगा क्योंकि मेरे लिए तो वो कुछ भी नहीं है, ये तो एक पासिंग फेज है, कुछ भी नहीं है। लेकिन एक बात मैं आप लोगों से
और खासकर जो नौजवान तबका है जो करगिल से आए हैं स्टूडेंट्स आपके, और एमपी साहब से भी उनकी खिदमत में भी अर्ज़ करता हूँ, वो ये है कि ईरान को फकत शिया अज़्म की नज़र से नहीं देखी, ये दुनिया की ज़हीन तरीन कौम है और इन्होंने इंसानी तहजीब को जो दिया है वो सुनहरी हरूफ में लिखा जाएगा, लिखा गया। आप दीनी तालीम पढ़ते हैं, बहुत अच्छी बात है, क्योंकि दीनी तालीम एक आदमी को डिसिप्लिन देती है, एक रास्ता बताती है। लेकिन इल्म जो है वो और भी है, सितारों से आगे जहां और भी है। तो मैं आपसे यही गुजारिश करूंगा कि आप अपने मेहनत को सिर्फ दीनी तालीमात तक ही महदूद न रखें कि कहीं आप पिछड़ न जाएं। जदीद दुनिया में जो मार्च है, जो चलना है, चलाव है, इसमें कहीं पीछे न रह जाएं। आप अगर लड़कों को मशहद और कुम के हुजरों में ही रख देंगे और अल्लाह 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 का ही कि ही रट लगाएंगे, दुनिया आगे निकल जाएगी, आप हुजरे में ही पड़े रहेंगे। खुदा रा ऐसा न कीजिए। ईरान को आप अमेरिका की गीदड़ भभकियों की नज़रों से नहीं देखें। ईरान में कुव्वत इख्तरा है, कुव्वत इजाद। एक मामूली सी मामूली चीज़ को, मैं एक वाक़ा आपको सुनाऊंगा, छोटा सा वाक़ा है। मैं तेहरान में एक बार मैं स्टूडेंट था, जा रहा था, कहीं जा रहा था, मुझे रास्ते का पता नहीं था। मैंने चौराहे पर पुलिस से कहा कि मुझे फलान जगह जाना है, मुझे बताइए मैं किस मेरा मेरी डायरेक्शन मुझे बताइए। उसने बता दिया, लंबी चौड़ी डायरेक्शन मुझे दे दी। मैं कहा ये मुझे याद नहीं रहेगा, लिख कर दूँ। उसने अपनी पॉकेट से एक डायरी निकाली, छोटी डायरी होती है पुलिसमैन की, और बाएं हाथ से कलम उठाकर बाएं हाथ से उस पर एड्रेस लिख दिया पूरा। और जब मुझे पकड़ा गया, जब मैंने देखा तो मेरे हवास उड़ गए। उस खत को देखकर मेरे हवास उड़ गए। वो खत आज मैंने 50 साल हुए महफूज रखा है, क्योंकि जब मैंने एक्सपर्ट्स को दिखाया तो उन्होंने कहा कि ये खत गजब का है, ये कोई ऑर्डिनरी खत नहीं है। मैं ये कहना चाहता हूँ कि एक छोटी सी बात है, खत हमारे यहाँ ये स्टूडेंट्स हैं, इनको पता ही नहीं खत क्या है, इनको लिखना ही नहीं आता। ईरानी कौम ने सारी दुनिया में जहाँ भी फारसी, खासकर हिंदुस्तान में, हिंदुस्तान की लाइब्रेरीज में जहाँ भी मैनुस्क्रिप्ट से करके उनकी फोटोस्टेट कॉपी बना गया, उनका माइक्रोफिल्म बना करके महफूज कर लिया। इल्म में दिक्कत जो ईरानियों में है, दिक्कत के मानी बारीक बीन, इनक्यूजिटिवनेस, वो और किसी कौम में नहीं। ये अलग है कि एशियाई कौम है, अलग बात है। इसलिए मैं आपसे यही स्टूडेंट्स से अर्ज करूँगा कि इल्म के लिए, इल्म को आप जैसे मौलाना ने कहा है कि इल्मरा बरतंजनी, इल्मरा बरतंजनी मारी बबत, इल्मरा बर जानजनी यारी बबत। इल्म को तन के लिए इस्तेमाल करो तो एक सांप है, मार है, सांप है। इल्म को जान के लिए, रूह के लिए इस्तेमाल करो तो ये दोस्त है आपका। इसलिए आप इस इल्म को, जो स्टूडेंट्स आपने अभी लंबी तफसील बताई, ये स्टूडेंट्स यहाँ आते हैं इल्म की खातिर। इल्म के बड़े बड़े शोबे हैं, बेशुमार है, इल्म इतना वसी हो गया है, तो उसकी तरफ आप जाएं। मैं इन चंद अल्फाज के साथ आप सब लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ।